नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एसके टेक इन्फॉर्मेशन में। यहाँ हम टेक्नोलॉजी को मजेदार तरीके से समझाते हैं। नए गैजेट्स, टिप्स और ट्रिक्स के साथ आपका ज्ञान बढ़ाने का वक्त आ चुका है। तो चलिए इस मजेदार टेक यात्रा में हमारे साथ जुड़ें और हर वीडियो के साथ कुछ नया सीखें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी। उम्मीद है कि काफ़ी मस्त होंगे। और हाँ, आज की इस वीडियो में आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। जी हाँ दोस्तों तो आप लोग कहोगे भाई मज़ा कैसे आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। और हाँ, जो बेल आइकन का बटन है उसको साथ ही प्रेस ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वक्त जो आप सुन रहे हो ना, ये मैंने कनेक्ट कर रखा है अपना कीबोर्ड। अब जैसे कि आपको पता होगा कि हमने कुछ समय पहले, या कुछ समय तो नहीं कहेंगे, कुछ महीनों पहले, 4 से 5 महीनों पहले हमने एक वीडियोस बनाए थे कीबोर्ड के ऊपर। अब वो वाली वीडियो हालांकि उतने भी सपोर्ट नहीं मिली उसमें, लेकिन फिर भी आप सभी ने उसमें भी काफ़ी सारा प्यार दिया है ना। तो आज हम लोग कुछ ऐसी शॉर्टकट के ऊपर बात करेंगे जो कि हम सभी विजुअली यूज़र के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी मस्त है। और ये कीबोर्ड अगर आप भी लेते हो तो आपको भी बहुत मज़ा आने वाला है ना। तो क्या क्या खासियत है इसके अंदर अभी हम बात करेंगे। और हाँ, सबसे पहले भाई हम लोग टॉकबैक ऑन करेंगे, लेकिन टॉकबैक ऑन करने से पहले आपको बता दूँ कि नोटिफिकेशन बहुत सारे भर जाते हैं, इसलिए मैं अभी ऑन नहीं कर रहा हूँ। और हाँ, आप सभी अगर पिछले वाले कीवर्ड की वीडियो नहीं देखे हो तो देख लेना। और हाँ, जो लोग अभी तक हमारे ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, ग्रुप में भी जुड़ सकते हो। अबाउट में लिंक अवेलेबल है। चलिए सबसे पहले टॉपिक ऑन करते हैं। जी दोस्तों, वॉल्यूम की से नहीं ऑन किया मैंने ऑन किया है कीबोर्ड शॉर्टकट से। अब इसकी जो कीबोर्ड शॉर्टकट है वो पता है क्या है? अल्ट कंट्रोल प्लस जेड। अब जैसे जेड दबाऊंगा ना, टॉपिक ऑफ हो जाएगा, देखना। अगर हम इसे दबा के रखते हैं तो क्या होता है भाई, देख लें जरा भी। ओके, तो ये होता है ना। तो अब इसमें क्या क्या खासियत हमें मिलता है, सबसे पहले बात करते हैं। सबसे पहले आपको टॉप में कुछ बटन मिल जाते हैं, F1 F2। ये तो फंक्शन की है जो कि आप सबको पता ही होंगे। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर 12 जो की है वो अलग से दिया गया है, मल्टीमीडिया की बोल सकते हो। जिसमें फर्स्ट नंबर का जो बटन है वो होम पेज के लिए है, इससे दबाने से होम पेज खुल जाता है। दूसरा बटन ईमेल के लिए है, जो कि मैं प्रेस करूँगा तो ईमेल खुल जाएगा, देखना। ये देखो, ईमेल खुल गया। हम बैक चलते हैं। और थर्ड नंबर का जो बटन है वो पॉज का है। फोर्थ नंबर स्टॉप। और 5 नंबर है हमारा प्रीवियस, नेक्स्ट। और 7 नंबर में है वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन। और ये 9 नंबर में जो बटन है ना, ये हमारा म्यूट करने के लिए है। अब 39% मीडिया, 62%, देखो, जैसे मैं इस बटन को दबाऊंगा 11%, 0%, ये मीडिया वॉल्यूम 0 हो जाती है। 51%, 62%, 68%, 100%, देखो, ये वाले बटन से वॉल्यूम बढ़ती है और इससे घटती है। 95%, ये देखो, 2%, 0%, 5%, 29%, 44%. और उसके बाद एक और बटन है जो कि पता नहीं क्या काम का आता है लेकिन 11 नंबर और 12 नंबर, इसके ये जो बटन है ये लॉक और अनलॉक के लिए है। अगर मैं 11 नंबर का बटन दबाऊंगा तो ये स्क्रीन अभी लॉक हो जाएगा, लेकिन मैं दबाऊंगा नहीं, Scroll icon. वरना फिर क्या होगा कि Scroll. हमारी जो रिकॉर्डिंग है पॉज हो जाएगी, है ना। तो चलिए चलते हैं यूट्यूब में और देखते हैं क्या क्या शॉर्टकट दिए हैं भाई साहब। जल्द से जल्द मैं यूट्यूब में चलता हूँ, पहले दिखाता Recent apps. Showing board. Global search. हूँ। अरे भाई, Recent apps. More. Global search. More. Gmail. More. YouTube. YouTube. सबसे पहले हम लोग यहाँ पर 3 नंबर में जो बटन दिया है पॉज का, उसको दबा के एक बार दबा देते हैं। ये देखो,
कोई दिक्कत नहीं, नॉन कॉपीराइट म्यूजिक है, कोई इशू नहीं आएगा हमें। और आप इसे टॉप बैक ऑफ करके भी चला सकते हो। मैं टॉप बैक ऑफ कर देता हूँ बिना किसी बात के। टॉक बैक ऑफ कर दिया है मैंने। अब हम लोग फिर से बटन दबाएंगे, ये देखो। बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। होल्ड करके रखोगे तो जल्दी जल्दी काम होता है। देखो और आप स्पेस बार से भी इसको स्टॉप कर सकते हो। और हाँ, नेक्स्ट चीज़ आपको ये बताऊँ इसमें एक चीज़ और है। जैसे हमें स्लाइडर कंट्रोल करना हो तो मैं क्या करूँगा, ये देखो अब ये हो कैसे मैं बताऊँ आपको। राइट एरो एंड लेफ्ट एरो, या ये कहें लेफ्ट एरो एंड राइट एरो से आप स्लाइडर एडजस्ट कर सकते हो। अच्छा ये तो ठीक है, चलिए प्रीवियस और नेक्स्ट करके देखते हैं क्या होता है कि नहीं होता है भाई। ये देखो वाला, ये देखो और हाँ दोस्तों, व्हाट्सएप में अगर हम कुछ भी टाइप करते हैं तो बिना टॉप बैक ऑन किए कीबोर्ड से हम सेंड भी कर सकते हैं। पहले कैसे करेंगे दिखाते हैं आपको। पहले हम टॉप बैक ऑन कर लेते हैं। सबसे पहले व्हाट्सएप में चलते हैं। Page 2. WhatsApp has 412. Unlock to use WhatsApp में WhatsApp. चलते हैं। Notification shade. यहाँ पर मैं अनलॉक करता हूँ व्हाट्सएप। Biometric icon overlay. कर लिया। WhatsApp. अब यहाँ पर हम किसी के चैट में चलते हैं, 7 भाई के चैट में चलते हैं। और क्या Screen recording floating. Call communities. मैं यहाँ से करता हूँ यार। Up. Select new chat. हाँ, WhatsApp. Search name. Show dial pad. Search name or number. Showing board. नंबर डालता हूँ, सर्च कर लेता हूँ जरा। M-I-S. Found T E R. Show back. Select contact. 304 more options. Contacts on Mr. Sagan. Hey there. I am using WhatsApp. Untitled. चलिए अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, कीबोर्ड टॉप बैक ऑफ कर देते हैं पहले। अब यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, यहाँ देखिए आपको लिखता हूँ मैं यहाँ पर। तो मैंने लिख लिया है। Talkback on. Attach. Compose message. Editing. Hi Sagan KKRH. Edit box. हाय सगुन KKRH। अब देखिए Talkback on. सबसे पहले आपको 2 बार टैप करना है, 2 बार टैप, ज़्यादा नहीं, ठीक है। ये 2 बार हमने टैप बटन प्रेस किया। अब हम लोग एंटर दबाते हैं। ले, ये देखो दोस्तों मैसेज जा चुका है। अब देखो कुछ भी हम फिर से टाइप करते हैं। हाँ टाइप करता हूँ मैं कुछ भी। तो यहाँ पर मैंने लिख भी लिया है, 2 बार टैप दबा के रखा है, तो एंटर डाल देते हैं। ये देखो ये भी चल जा चुका है। और कुछ भी टाइप कर लेते हैं जल्दी से, है ना। तो यहाँ पर मैंने फिर से एक बार टाइपिंग कर लिया है। और देखिए यहाँ पर फिर से मैं सेंड करता हूँ तो ये फिर से सेंड हो जाएगा। ये देखो सेंड हो गया। अब हमको तो पता नहीं भैया क्या क्या हमने लिखा, तो चलिए एक बार टॉपिक ऑन कर लेते हैं, फिर हम देखते हैं क्या क्या लिखा है ना। ठीक है ओ मैंने ये लिखा था, ये सही से लिखा गया है। और आप क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इतने कुछ हमने लिखा है यहाँ पर। ओके, अगर हम इसे हमको इसे डिलीट करना है तो हम क्या करेंगे, एक्शन बटन से करना चाहते हो तो ऐसे करो। आप देखो हाँ
तो यहाँ पर Alt Shift दबा के रखना है और reply, copy, delete, forward, info, तो डिलीट हम नहीं करते हैं, रहने देते हैं ऐसे ही, ठीक है। voice chat, ओके तो डन। camera, voice message, camera, voice message, button, double tap and hold to record. वॉइस मैसेज होगा नहीं क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है दोस्तों ना। ओके बाय बाय। Keyboard तो hidden, हम लोग चलते हैं व्हाट्सएप से बाहर और यहाँ पर इंटरनल जो बटन्स वगैरह हैं काफ़ी मस्त काम कर रहा है। my click, Miso, Telegram has और 57 टैब बटन से भी notifications. ऐसा नहीं कि आप टैब से नहीं जा सकते, टैब से भी आप काम चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती। तो आज की वीडियो में बस इतना ही और बताइएगा आपको ये कीबोर्ड का शॉर्टकट कैसा लगा। और हाँ, जो लोग कीबोर्ड का नाम जानना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड है जेब्रॉनिक्स M21, ठीक है। अगर आप सभी को इसका लिंक चाहिए तो मैं आपको लिंक भी दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। कोशिश करता हूँ मैं इसका लिंक प्रोवाइड करने की। बाकी Notification shade. सही है कीबोर्ड ना, कोई इशू नहीं है। Talkback off. टॉकबैक मैंने ऑफ कर लिया है क्योंकि मज़ा नहीं आ रहा मुझे इसे, और इससे अपन यूट्यूब इजीली चल सकते हैं जैसे कि इसे। तो मिलूंगा फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।